नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। दिस इज विवेक ओबरॉय एंड यू आर वाचिंग एक्सपोज इंडिया। मुजफ्फरनगर में हुए रेल हादसे के बाद भी मुरादाबाद मंडल के अधिकारी सोए हुए नजर आ रहे हैं। कुछ दिन पहले ही पूर्व रेलवे एडीजी वीके मौर्य ने ये निर्देश जारी किए थे कि सिविल पुलिस और जीआरपी संयुक्त रूप से एक अभियान चलाए, जिसमें रेलवे ट्रैक को लेकर अभियान चलाने की बात कही थी। लेकिन ना ही जीआरपी और ना ही सिविल पुलिस ने इस अभियान में अपनी कोई रुचि दिखाई। लोगों का कहना है कि पिछले 1.5 हफ्ते से कोई भी अधिकारी रेलवे ट्रैक का निरीक्षण करने नहीं पहुंचा है। अधिकारियों की यही लापरवाही हादसों को जन्म देती है। फिलहाल तो यही कहा जा सकता है कि रेल यात्रियों की सुरक्षा तो भगवान भरोसे ही है। ये जो ट्रेनें चल रही हैं इनका सुधार नहीं कर रहे हैं। इनको इनके सुधार की ज़रूरत है कि ये हादसा ना होने पावे। मान लो इसके बारे में गवर्नमेंट 3 लाख रुपए दे देती तो क्या होता है बात नहीं। तो इससे अच्छा है भारतीय रेल जो है ये जो ट्रेनें चल रही हैं इसका सुधार करे। परंपरा को आगे बढ़ाने का संकल्प है हमारा, क्योंकि आपकी उम्मीद पर टिका है परिवार हमारा। अमर भारतीय एक उम्मीद, जज्बा बुलंद हौसलों का, जज्बा भारत के निर्माण का।